अरे मालिक कुछ आपको बता भी है। क्यों सुल्तान, क्या हुआ वहाँ पे? अरे मालिक आप वहाँ पे टूर्नामेंट खेलते रहो, यहाँ पे बुलडोजर इंडिया का फर्स्ट इन वर्ल्ड बनने वाला है। ये क्या बक रहे हो माधव? वो कैसे? अरे मालिक पहले बुलडोजर में आगे 4 टायर डले थे। अरे सुल्तान, अब मैं समझ गया, पहले बुलडोजर में 4 टायर डले थे, आगे 2 निकाल दिए होंगे, डीजल खाता होगा। अरे मालिक आप चूतिया के चूतिया ही रहोगे, बुलडोजर के निकाले नहीं है टायर, उसमें 4 टायर और बढ़ा दिए, कुल मिला के 10 टायर डल चुके हैं बुलडोजर में। अरे सुल्तान, ये बुलडोजर का मालिक सनक तो नहीं गया, टायर पे टायर डाल रहा है उस बुलडोजर में? अरे मालिक वो तो सब छोड़ो, रील बाद में बना लेना, पहले गधड़ी के बच्चे को घर पे छोड़ा है, जल्दी चलो कहीं उसको पेल ला दे।